إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، ماہ محرم شروع ہو چکا ہے، اس مہینے کے حوالے سے اسلام کے اندر کیا فضیلتیں بیان کی گئی ہیں اور اس مہینے میں کیا عمل، خصوصی عمل ہم کو کرنا چاہیے اور اس مہینے کے اندر مسلمان یا وہ لوگ جو خود کو مسلمان کہتے ہیں کیسی کیسی بدعات اور خرافات انہوں نے ایجاد کیے اور اس کی پابندی کرتے ہیں، تمام چیزوں کا جاننا ہم پر ضروری ہے تاکہ ہم شریعت کے اندر بیان کردہ چیزوں کی پابندی کریں اور بدعات و خرافات سے خود کو بچائے رکھیں۔ تو اسی مقصد کے ساتھ یہ پروگرام گویا منعقد ہوا ہے۔ اس میں میرا عنوان ہے معاویہ رضی اللہ عنہ کی سیرت۔ محترم حضرات اور خواتین اسلام، محرم کے مہینے میں جو لوگ بہت ساری بدعات اور خرافات کرتے ہیں ان لوگوں کو ہم شیعہ یا کہ رافضہ کہتے ہیں۔ یہ لوگ جن صحابہ اکرام کو خاص طور پر ٹارگیٹ کرتے ہوئے، نشانہ بناتے ہوئے، ان صحابہ اکرام کو اپنی لان تان کا نشانہ بناتے ہیں، ان میں سے ایک اہم نام ہے معاویہ رضی اللہ عنہ۔ معاویہ رضی اللہ عنہ کو کافر بتاتے ہیں شیعہ سے متاثر بعض لوگ، سنی مسلمان بھی جو خود کو سنی کہتے ہیں لیکن صحیح عقیدہ نہیں معلوم، صحیح منہج نہیں معلوم، اسلام کو سمجھنے کا صحیح طریقہ نہیں معلوم لیکن شیعہ سے متاثر ہے، تو ایسے بعض سنی مسلمان بھی معاویہ رضی اللہ عنہ کو پتہ نہیں، منافق کہہ دیتے ہیں یا کم از کم فاسق کہہ دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ انہی کی وجہ سے تاریخ اسلام کے اندر بہت سارے فتنے رونما ہوئے اور پتہ نہیں کیا کیا تہمتیں۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم صحابہ اکرام کی زندگی کو صحیح انداز سے پڑھیں اور قرآن و حدیث میں جس طرح اللہ اور اس کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو بڑا مرتبہ عطا کیا، ہماری نگاہ میں بھی صحابہ اکرام کا وہی مرتبہ ہو۔ معاویہ رضی اللہ عنہ کی سیرت یا ان کی زندگی کے حوالے سے جو باتیں ہم کو معلوم ہوتی ہیں ان میں سے چند ایک کا تذکرہ یہاں پر میں کرنا چاہوں گا۔ معاویہ رضی اللہ عنہ کا نام ہے معاویہ بن ابی سفیان بن حرب بن امیہ۔ معاویہ رضی اللہ عنہ یہ بھی صحابی، ان کے والد ابو سفیان وہ بھی صحابی، ہاں شروعات میں وہ اسلام کے دشمن تھے، مسلمانوں کے دشمن تھے، ایک لمبی مدت تک دشمن کی حیثیت سے وہ رہے، لیکن فتح مکہ جب اللہ کے رسول نے مکے کو فتح کر لیا تب ابو سفیان اسلام میں داخل ہو گئے، تو وہ بھی صحابی بن گئے اور ان کے بیٹے معاویہ بھی صحابی۔ اچھا، معاویہ رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کب کیا؟ مشہور بات یہ ہے کہ انہوں نے فتح مکہ کے وقت اسلام کو قبول کیا تھا، جب اللہ کے رسول نے مکے کو کانکور کیا، مکے کو فتح کیا، اس وقت انہوں نے اسلام کو قبول کیا، یہی بات مشہور ہے۔ حالانکہ زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ معاویہ رضی اللہ عنہ فتح مکہ سے پہلے ہی اسلام میں آ چکے تھے،
फतेह मक्का ये वाकया हुआ सन 8 हिजरी को। सन 8 हिजरी से पहले 7 हिजरी में मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु ने इस्लाम को कबूल कर लिया था। इसी बात को हाफिज़ इब्न हजर रहिमहुल्लाह और इमाम ज़हबी जैसे उलमा ने सही करार दिया। मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु इस्लाम में आ चुके थे, लेकिन चूंकि उनके बाप अबू सुफियान इस्लाम के बहुत बड़े दुश्मन थे, मुसलमानों के बहुत बड़े दुश्मन थे, तो बाप के डर की वजह से उन्होंने इस्लाम को जाहिर नहीं किया। ऐसे बहुत सारे लोग थे जो इस्लाम में आ चुके थे मक्के में, लेकिन दुश्मनों के डर की वजह से वो अपने इस्लाम को छुपाए रखते। जब मौका मिला उन्होंने इस्लाम को जाहिर किया और अच्छे मुसलमानों में उनका शुमार होने लगा। तो ऐसे बहुत सारे लोगों ने फतेह मक्का के वक्त जब मुसलमानों का गलबा हो चुका था, इस्लाम का गलबा हो चुका था मक्के के अंदर, तब जाकर ऐसे तमाम लोगों ने अपने इस्लाम को जाहिर किया कि मैं भी मुसलमान हूँ, क्योंकि उस वक्त किसी दुश्मन का डर नहीं था। तो मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु भी पहले ही इस्लाम में आ चुके थे। फतेह मक्का के वक्त उन्होंने अपने इस्लाम को जाहिर किया था। तो मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु फतेह मक्का के पहले ही इस्लाम लाने वाले मुसलमानों में से हैं। और अल्लाह तबारक व तआला कुरान में कहता है जो लोग फतेह मक्का से पहले इस्लाम में आए वो सहाबा, और जिन लोगों ने फतेह मक्का के बाद इस्लाम को कबूल किया ये दोनों सहाबा अल्लाह के नज़दीक बराबर नहीं हो सकते। बल्कि फतेह मक्का से पहले जिन्होंने इस्लाम को कबूल किया उनका मर्तबा अल्लाह के पास और ऊंचा है। लेकिन हाँ, वकुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना, चाहे वो फतेह मक्का से पहले इस्लाम में आ चुके हों या फतेह मक्का के बाद उन्होंने इस्लाम कबूल किया हो, तमाम सहाबा इकराम के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हुस्ना यानी जन्नत का वादा किया है। तमाम सहाबा इकराम के लिए जन्नत की गारंटी दे चुकी। तो हमें चाहिए कि हम इस बात को समझ लें, क्योंकि इसी नुक्ते को बुनियाद बनाते हुए बाज लोग मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु पर ये तोहमत बांधते हैं कि फतेह मक्का के वक्त मुआविया ने मजबूरन इस्लाम को कबूल किया। उन्होंने देखा कि जहाँ देखो वहाँ मुसलमान, इस्लाम का गलबा हो चुका है, मुसलमान का गलबा हो चुका है, इसके बाद बहैसियत काफिर जीना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए मजबूरन, कोई चारा बाकी नहीं था, तो ऐसे सूरत हाल में उन्होंने इस्लाम कबूल किया। ऐसी बात यहाँ पर तमिलनाडु में रहने वाले बाज़ लोग इस तरह की बयानबाजी करते हैं। तो हमें चाहिए कि इस नुक्ते को समझ लें कि मुआविया रज़ी अल्लाहु उससे पहले ही इस्लाम में आ चुके थे। मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु की फजीलतें क्या हैं? फजीलत का मतलब कुरान की रोशनी में, हदीस की रोशनी में मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु के लिए क्या क्या फजीलतें बयान की गई। तो इस अंदाज से हम देखें तो सबसे पहली बात तो ये कि मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु सहाबी रसूल हैं। ईमान की हालत में, इस्लाम की हालत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने का, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का, वो अगरचे लम्हा भर के लिए हो, थोड़ा सा भी मौका मिल जाए, अल्लाह के रसूल की सोहबत मिल जाए थोड़े से वक्त के लिए, ये अल्लाह तबारक व ताला की अल्लाह तबारक व ताला का बहुत बड़ा इनाम है। इस्लाम और ईमान के बाद ये अल्लाह तबारक व ताला का समझिए बहुत बड़ा तोहफा है एक इंसान के हक़ में। तो सबसे पहली बात तो ये है कि मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु सहाबी रसूल हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईमान की हालत में उन्होंने देखा। और दूसरी बात, मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंगे हुनैन में शरीक थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक नमाज पढ़ने का मौका मिल जाए, ज़रा सोचिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठकर एक मर्तबा कुरान और हदीस की बातें सुनने का मौका किसी को मिल जाए, या कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर दुश्मनान इस्लाम के खिलाफ जंग लड़ने का एक मर्तबा किसी को मौका मिल जाए, ये अल्लाह तबारक व तआला का कितना बड़ा इनाम। तो इस एतबार से मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु को अल्लाह तबारक व तआला ने इस बात का मौका दिया, हुनैन की जंग में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो शरीक थे। अभी अभी उन्होंने इस्लाम को जाहिर किया था, 7-8 दिन हुए होंगे, इतने में हुनैन की जंग का मौका आ गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जो पुराने सहाबा इकराम थे, पुराने सहाबा इकराम और फतेह मक्का के वक्त जो इस्लाम में आए थे नए नए सहाबा, ऐसे बहुत सारे नए सहाबा इकराम
तमाम ने मिलकर जंग हुनैन में शिरकत की थी, उसमें मुआविया रदी अल्लाह अन्हु भी बराबर के शरीक थे और उनके वालिद अबू सुफियान भी शरीक थे। और अहादीस की रोशनी में मुआविया रदी अल्लाह अन्हु की फजीलत अगर बयान करनी हो तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआविया रदी अल्लाह अन्हु के हक़ में दुआ की, कहा अल्लाहुम्मा जअलहु हादियन महदियन वहदी भी। ये सही रिवायत है, गरचे बाज़ मुहद्दिसीन ने इसको ज़ईफ़ करार दिया हो, लेकिन दीगर मुहद्दिसीन ने, शेख अल्बानी वगैरह ने रहिमहुल्लाह, इस हदीस को सही करार दिया, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआविया रदियल्लाहु अन्हु के हक़ में अल्लाह से यूँ दुआ की, अल्लाहुम्मा जअलहु हादियन महदियन वहदी भी। ए अल्लाह, मुआविया को हिदायत याफ्ता बना, वह ख़ुद भी हिदायत पर कायम हो और दूसरों को भी हिदायत की तरफ बुलाए, दूसरों की वो रहनुमाई करे, ऐसा बंदा बना दे। ये अल्लाह के रसूल की दुआ है मुआविया रदी अल्लाहु अन्हु के हक़ में। और इसी तरह एक दूसरी दुआ भी जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआविया के हक़ में की थी, वो ये है अल्लाहुम्मा अल्लिमहुल किताब वल हिसाब वक़िहिल अज़ाब। ए अल्लाह, मुआविया को किताबुल्लाह का इल्म दे, कुरान का इल्म दे, कुरान की समझ दे, और किसी के मरने के बाद उसकी प्रॉपर्टी जो तकसीम होती है मीरास, मीरास के तकसीम का इल्म दे, और क़ियामत के अज़ाब से मुआविया को बचा ले। यह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ थी। इस ताल्लुक़ से इरबाद बिन सारिया रदी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को सहर के की दावत पर बुलाया कि आओ सहर खाते हैं, सहर का खाना खाते हैं। तो सहाबा इकराम को जब अल्लाह के रसूल ने बुलाया तो उस मजलिस में गोया मुआविया रदी अल्लाह अन्हु भी मौजूद थे, तो उसी मौके पर अल्लाह के रसूल ने मुआविया को देखकर ये दुआ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, अल्लाहुम्मा अल्लिम मुआवियतल किताब वल हिसाब वक़िहिल अज़ाब। और इसी तरह मुआविया रदी अल्लाह अन्हु की फजीलत ये भी है, बुखारी शरीफ की हदीस है जिसके अंदर दो फजीलतें मुआविया रदी अल्लाह अन्हु के हक़ में आती हैं। उसमें एक फजीलत ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अव्वलु जैशिन मिन उम्मती यग़ज़ून अल-बहर क़द औजबू, मेरी उम्मत में वो लोग जो सबसे पहले समंदर के रास्ते से फौज लेकर चलेंगे दुश्मनान इस्लाम के खिलाफ, उनके लिए जन्नत वाजिब हो चुकी। तो समंदर के रास्ते से जो लोग फौज लेकर चलेंगे उन पर जन्नत वाजिब है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गारंटी। और ये वाकिया कब हुआ? उस्मान बिन अफ़ान रदी अल्लाह अन्हु की खिलाफत के ज़माने में। और इसके सबसे पहले मुहर्रिक जो साबित हुए थे वो थे मुआविया रदी अल्लाह अन्हु। उन्होंने उमर बिन ख़त्ताब के ज़माने ही में खलीफतुल मुस्लिमीन उमर बिन ख़त्ताब से इजाज़त मांगी कि आप अगर इजाज़त दे दें तो समंदर के रास्ते से भी हम फौज कशी कर सकते हैं। लेकिन उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाहु अन्हु को डर लाहिक था कि अगर कहीं कुछ हो जाए समंदर में तो पूरी की पूरी फौज हलाक हो जाएगी, कोई बच नहीं सकता समंदर के अंदर। तो इस डर की वजह से उमर बिन ख़त्ताब ने अपने दौर खिलाफत में इजाज़त नहीं दी समंदर के रास्ते से फौज ले जाने की। लेकिन जब उमर बिन ख़त्ताब के बाद उस्मान बिन अफ़ान रदी अल्लाहु अन्हु की खिलाफत का ज़माना आया तो तब मुआविया रदी अल्लाहु अन्हु ने दोबारा इजाज़त मांगी अमीरुल मोमिनीन से, तो उस्मान बिन अफ़ान ने गौर फिक्र करने के बाद इजाज़त दी, तब जाकर समंदर के रास्ते से फ़ौज ले जाने का सिलसिला गोया शुरू हुआ। यहाँ तक कि उस्मान बिन अफ़ान के ज़माने में कहा जाता है कि समंदरी रास्ते से फ़ौज ले जाने के लिए जहाज़ वगैरह बनाने के वास्ते फैक्ट्री कायम की गई मिस्र के करीब बाकायदा। तो इस तरह इसके सबसे पहले दाइया थे, यानी जिन्होंने इस बात की तरफ तवज्जो दिलाई और इस फौज को तैयार किया वो थे मुआविया रदी अल्लाहु अन्हु। उन्हीं की जिम्मेदारी में ये चीज़ शुरू हुई, तो इसलिए इस हदीस के ज़िम्न में मुआविया रदी अल्लाहु अन्हु तो ज़रूर आएंगे। वो लोग मेरी उम्मत के वो लोग जो सबसे पहले समंदर के रास्ते से जंग करेंगे
उनके लिए जन्नत वाजिब है। और उसी हदीस में आखिर में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात भी बतलाई कि अव्वल जैशिन मिन उम्मती यगज़ून मदीनत कैसर मग़फूर लहुम, कि मेरी उम्मत के वो लोग जो सबसे पहले कुस्तुनतीनिया पर हमला करेंगे, जो कि कैसर का उस ज़माने में गोया कैपिटल था, रोम जो उस ज़माने का सुपर पावर है, रोम के बादशाह को कैसर कहा जाता है, जिस तरह ईरान के बादशाह को किसरा, मिस्र के बादशाह को फिरआउन कहा जाता है, हबशा के बादशाह को नज्जाशी कहा जाता है, उस तरह रोम के बादशाह को कैसर कहा जाता था, ये टाइटल। तो कैसर का जो कैपिटल होता है कुस्तुनतीनिया, उस पर जो लोग चढ़ावा करेंगे, जो सबसे पहले हमला करेंगे, उनके गुनाह माफ़ कर दिए गए, अल्लाह के रसूल ने गारंटी दी। और ये काम भी सबसे पहले इस उम्मत के अंदर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने किया था अपनी खिलाफत के दौरान, अपनी हुकूमत के दौरान। सबसे पहले कुस्तुनतीनिया पर, जो कि तुर्की में वाक़े है, जो उस ज़माने में रोम की हुकूमत का गोया कंटोनमेंट था, मिलिट्री वहीं पर रुकती थी और उनके हथियार गोया वहीं पर रखे जाते थे, बहुत अहम इलाका हुआ करता था। तो कुस्तुनतीनिया पर सबसे पहले हमला करने वाले थे मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु। और हर दौर में एक एक खलीफा ने ये कोशिश मुसलसल की, तब जाकर कई सालों के बाद मुकम्मल तौर पर फतह हासिल हुई, लेकिन शुरुआत की मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जो सबसे पहले कैसर की बस्ती पर यानी कुस्तुनतीनिया पर हमला करेंगे उनके गुनाह माफ़ कर दिए गए। और इसी तरह अहादीस की रोशनी में मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की फजीलत अगर बयान करनी हो तो इस ज़िम्न में एक हदीस ये भी आती है जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं अव्वलु हादल अम्री नुबुवतुन व रहमा, इस उम्मत में सबसे पहले ज़माने में नुबुवत रहेगी और अल्लाह की रहमत भी रहेगी। फिर कहा सुम्मा यकूनु खिलाफतुन व रहमा, नुबुवत के जाने के बाद यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद खिलाफत आएगी और अल्लाह की रहमत भी रहेगी। ये दौर था अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रदी अल्लाहु अन्हुम का, जिसमें खिलाफत थी और रहमत भी थी। फिर अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सुम्मा यकूनु मुल्कन व रहमतन, फिर उसके बाद बादशाहत आएगी और अल्लाह की रहमत भी रहेगी। और ये जो पेशनगोई अल्लाह के रसूल ने की कि फिर बादशाहत आएगी और अल्लाह की रहमत भी उस ज़माने में रहेगी, ये लफ्ज़ जो है मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़माने पर फिट होता है। फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा उसके बाद काट खाने वाले बादशाह आएंगे। तो इस तरह ये हदीस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोया मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की हुकूमत के हवाले से बयान किया, अच्छी बात। और इसी तरह एक और फजीलत ये भी है जो कि बराह रास्त मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की फजीलत को बयान नहीं करता ये हदीस, बल्कि इनडायरेक्टली बिलवास्ता ये हदीस मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की फजीलत बयान करती है। वो क्या हदीस है, इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा रिवायत करते हैं कि एक मरतबा मैं लड़कों के साथ खेल रहा था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर आए और कहने लगे मुझे बुलाकर कि ज़रा मेरे लिए मुआविया को बुला देना। मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के घर के बाहर गोया इब्न अब्बास खेल रहे थे, बुलाकर कहा ज़रा मेरे लिए मुआविया को बुला देना घर से। इब्न अब्बास घर के अंदर दाखिल हुए, देखा मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु खा रहे थे। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा होशियार थे अपने बचपन में खुद, तो उन्होंने मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु को बुलाया नहीं, ये नहीं कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुला रहे हैं। देखा जैसे ही पता चला कि खा रहे हैं, बिना डिस्टर्ब किए बाहर आए और कहने लगे अल्लाह के रसूल से कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु तो खा रहे हैं। अल्लाह के रसूल ने थोड़ा इंतज़ार किया, फिर इब्न अब्बास को बुलाया, कहा कि जाओ मुआविया को मेरे लिए बुला दो। दाखिल हुए, देखा कि तब भी मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु खा रहे हैं, अभी खाने से फारिग नहीं हुए। इब्न अब्बास ने मुआविया को नहीं बुलाया बल्कि बाहर आकर कहने लगे कि अल्लाह के रसूल मुआविया खा रहे हैं, अभी वो फारिग नहीं हुए,
तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि इंतज़ार कर कर के उकता गए थे तो अल्लाह के रसूल की ज़बानी ये अल्फाज निकल गए, ला अशबा अल्लाहु बतना, बहुत देर से मुआविया खा रहे हैं, अल्लाह कह रहे कि उनका पेट शिकम सेर ना हो। ये बद्दुआ के तौर पर नहीं, अरब बसाओखात क्या करते कि लाड़ प्यार में भी बसाओखात ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर लिया करते थे, तेरी माँ तुमको गुम पाए, तुम्हारे हाथ खाक आलूद हों, इस तरह के अल्फाज बद्दुआ के तौर पर नहीं बल्कि तकिया कलाम के तौर पर कह दिया करते थे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज कह दिए कि बहुत देर से मुआविया खा रहे हैं, अल्लाह करे कि वो शिकम सैर ही ना हो। अब ये अल्फाज मुआविया रदी अल्लाह उनकी फजीलत के तौर पर बयान किए जाते हैं, इमाम ज़हबी या दीगर कई उलमा ने फजीलत के तौर पर इस हदीस को बयान किया। ये हदीस मुआविया रदी अल्लाह उनकी फजीलत में कैसे आएगी, उसको समझने के लिए एक दूसरी हदीस को यहाँ पर हमें समझना होगा, याद करना होगा। वो हदीस है कि जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अय्यमा मुमिनिन सबबतुहु औ शतमतुहु फजअल ذَلِكَ لَهُ قُرْبَةً إِلَيْكَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, ए अल्लाह किसी भी मुसलमान को मैं गुस्से में डांट दूँ या कुछ कह दूँ, बुरा भला कह दूँ, तो कल क़ियामत के दिन उस डांट को जो मैंने बुरा भला कहा उन अल्फाज को तेरी खुरबत का जरिया बना दे। अब देखिए मुआविया रदी अल्लाह अन को अल्लाह के रसूल ने डांटा, गुस्से में चंद अल्फाज मुआविया रदी अल्लाह के हक़ में कह दिए, लेकिन इस दुआ की बदौलत इंशाअल्लाह वो अल्फाज अल्लाह की खुरबत का जरिया बन जाएंगे, अल्लाह तबारक व ताला की खुरबत का जरिया बन जाएंगे। अल्लाह तबारक व ताला से दूर करने वाली बात नहीं बल्कि अल्लाह से और करीब करने वाली बात है। तो इस एतबार से ये हदीस भी मुआविया रदी अल्लाह उनकी फजीलत में आती है। अब ये अहादीस की रोशनी में हमने देखा कि मुआविया रदी अल्लाह उनकी क्या फजीलत है। मुआविया रदी अल्लाह अन सहाबी रसूल, और एक अहम बात मैंने बयान नहीं की, जैसे ही वो इस्लाम में आए, इस्लाम में आने के बाद लगभग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 2 या 2.5 साल थे, इस दौरान मुआविया रदी अल्लाह अन वही लिखने वाले सहाबा में थे, जिनको हम कातिबीन वही कहते हैं। वो सहाबा जो कुरान की आयतों को अल्लाह के रसूल के सामने बैठकर लिखा करते थे, अल्लाह के रसूल पढ़ते तिलावत करते और वो सहाबा इकराम उन आयतों को लिख लेते, जिनकी तादाद लगभग इब्न कसीर रहिमहुल्लाह के बकौल 30 या 35 के आसपास, तो उन कातिबीन वही में से मुआविया रदी अल्लाह अन्हु का भी शुमार होता है। और इसके अलावा मुआविया रदी अल्लाह उनके हक़ में अल्लाह के रसूल ने 1 से ज़ायद दुआएँ की, और मुआविया रदी अल्लाह उनके हक़ में वो हदीसें भी फिट होती हैं जिनमें अल्लाह के रसूल ने कहा कि वो फ़ौज जो समंदर के रास्ते से फ़ौज कशी करे उनके लिए जन्नत वाजिब है, और वो लोग जो कुस्तुनतीनिया पर सबसे पहले हमला करेंगे उनके गुनाह माफ़ हैं। ये तमाम फजीलतें मुआविया रदी अल्लाह उन पर फिट होती हैं। अब ये अहादीस की रोशनी में, अब चलिए हम देखते हैं कि तारीख़ की रोशनी में, हिस्ट्री की रोशनी में मुआविया रदी अल्लाह उन की क्या क्या खसूसियात हैं। सबसे पहली बात तो ये कि अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह उन के दौर खिलाफत में अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह उन ने शाम की तरफ यजीद बिन अबी सुफियान को, अबू सुफियान के एक और लड़के जिनका नाम था यजीद, मुआविया के भाई बड़े भाई, वो भी सहाबी रसूल, उनको अबू बकर ने रदी अल्लाह अन शाम की तरफ फौज देकर भेजा, और उनकी मदद के लिए मुआविया रदी अल्लाह अन के ज़ेर निगरानी अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ने दूसरी फौज भेजी शाम की तरफ, कुमक भेजा इमदाद के लिए, उनकी हिमायत के लिए। तो इस तरह मुआविया रदी अल्लाह अन शाम की तरफ यजीद के मातहद, यजीद बिन अबी सुफियान अपने भाई के मातहद मुआविया रदी अल्लाह अन गोया सबसे पहले शाम में काम कर रहे थे इस्लामी हुकूमत के खातिर, इस्लाम के खातिर, ये अबू बकर के ज़माने में। अच्छा, अबू बकर रदी अल्लाह अन के बाद जब उमर बिन खत्ताब की खिलाफत का ज़माना आया तो उस ज़माने में यजीद का इंतकाल हो गया, यानी यजीद बिन अबी सुफियान का इंतकाल हो गया मुआविया के बड़े भाई। तो उनके इंतकाल के बाद उमर बिन खत्ताब ने क्या किया, उनकी जगह में मुआविया रदी अल्लाह अन्हु को अपना गवर्नर बनाया, वाली बनाया। शाम
उस ज़माने में जो शाम था वो इलाका आज कई कंट्रीज़ में बटा हुआ है, जिसके अंदर गोया आज उर्दुन शामिल है, फ़लस्तीन शामिल है, इसराइल शामिल है, और इसी तरह सीरिया शामिल है, एक कुल मिलाकर उस ज़माने में शाम। तो उमर बिन ख़त्ताब ने शाम के दो इलाकों का मुआविया रदियल्लाहु अन्हु को वाली गवर्नर बनाया, एक इलाका था उर्दुन का इलाका और दूसरा इलाका था दिमश्क का सीरिया, इन दो इलाकों के वो गवर्नर मुकर्रर हुए, और उमर बिन ख़त्ताब के दौर खिलाफत में यही गवर्नर थे। जब उस्मान बिन अफ़ान की खिलाफत का ज़माना आया तो उस्मान बिन अफ़ान रदियल्लाहु अन्हु ने मुआविया को कुल शाम का, जो कि आज के एतबार से 5-6 कंट्रीज के बराबर है, पूरे कुल शाम का उन्होंने मुआविया रदियल्लाहु अन्हु को गवर्नर मुकर्रर किया। तो मुआविया रदियल्लाहु अन्हु ही कुल शाम के इलाके के गवर्नर के हैसियत से वो मुकर्रर किए गए। उसी ज़माने में उन्होंने समंदरी फ़ौज वगैरह का तरीक़ा जो है शुरू किया था। उसके बाद जब अली रदियल्लाहु अन्हु की खिलाफत का ज़माना आया तो तब बहुत सारे फितने उम्मत के अंदर रोनुमा हुए, जिसकी अहम वजह जैसे कि शेख मोहतरम ने बयान किया कि यहूदियों ने अब्दुल्ला बिन सबा नामी एक यहूदी को मुसलमानों के सफ़ों के दरमियान भेज दिया, जो एक आलिम की शक्ल में, एक मुसलमान की शक्ल में ये मुनाफिक मुसलमानों के दरमियान दाखिल होता है, इस्लाम के नाम पर लोगों को कई चीज़ें बतलाता है। जैसे ही मुसलमानों के दरमियान उसे कबूलियत हासिल हुई तो उसने गुमराह अकीदे फैलाने शुरू किए। उसी का नतीजा था खवारिज नाम एक फ़िरका वजूद में आया, शिया या राफिज़ा नामी फ़िरका वजूद में आया। तो ऐसे फितने वहाँ पर रोनुमा हुए। किसके ज़माने में? उस्मान बिन अफ़ान के ज़माने में ये फितने शुरू हुए, और अली रदियल्लाहु अन्हु के ज़माने में फ़िरके की शक्ल में ये तमाम लोग ज़ाहिर हुए इस उम्मत के अंदर। तो अली रदियल्लाहु अन्हु के ज़माने में इन तमाम फितनों के दरमियान, जबकि उस्मान बिन अफ़ान रदियल्लाहु अन्हु को मज़लूम की हैसियत से ज़ुल्मन क़त्ल कर दिया जा चुका था, ख़वारिज नामी इस फ़िरके ने उस्मान बिन अफ़ान को क़त्ल कर दिया था, तो उस्मान बिन अफ़ान के क़त्ल हो जाने के बाद मुआविया रदियल्लाहु अन्हु ने वक़्त के खलीफ़ा अली रदियल्लाहु अन्हु से उस्मान बिन अफ़ान के खून के लिए बदला मांगा। कहा कि जिन फितना परवर लोगों ने, इस सबई फ़िरके ने उस्मान बिन अफ़ान को क़त्ल किया है, उनसे आप फौरन जल्द से जल्द बदला लें। जिन जिन लोगों ने क़त्ल में हिस्सा लिया तमाम लोगों को आप क़िसास में क़त्ल करें। ये मुआविया रदियल्लाहु अन्हु की मांग थी, न सिर्फ उनकी बल्कि बहुत सारे सहाबा इकराम, तलहा, ज़ुबैर, आयशा रदियल्लाहु अन्हा, बहुत सारे सहाबा इकराम की यही अपील थी। उनमें मुआविया रदियल्लाहु अन्हु का नाम भी बहुत अहम है, और इस एतबार से भी बहुत अहम है क्योंकि उस्मान बिन अफ़ान और मुआविया रदियल्लाहु अन्हु एक ही ख़ानदान के थे। ख़ानदान के एतबार से उस्मान बिन अफ़ान के बहुत करीब थे मुआविया रदियल्लाहु अन्हु। उस एतबार से भी उस्मान बिन अफ़ान के लिए खड़े होकर उनके खून का बदला मांगने का मुआविया रदियल्लाहु अन्हु को बहुत हक था। तो उन्होंने अपील की कि आप सबसे पहले जल्द से जल्द फितना परवर लोगों से उस्मान बिन अफ़ान के खून का बदला लें। लेकिन अली रदियल्लाहु अन्हु का कहना यह था कि हाँ, बदला तो लेना है लेकिन थोड़ा वक्त लगेगा, क्योंकि ये लोग गलबे में है फ़िलहाल, ये फितना परवर लोग गलबे में है, पवर पर हैं, तो थोड़ा वक्त लगेगा इन लोगों से बदला लेने में। तब तक आप मेरे लिए बयात कर लीजिए, मुझे भाई से खलीफा आप तस्लीम कर लीजिए। ये अली रदियल्लाहु अन्हु का कहना था, लेकिन मुआविया रदियल्लाहु अन्हु अपनी बात पर जमे रहे। उन्होंने कहा नहीं, आप सबसे पहले बदला लें, उसके बाद मैं आपको बतौर खलीफा आपके लिए मैं बयात करूँगा, उस वक्त तक मैं आपके हाथ में बयात करने के लिए तैयार नहीं। और वो अपने पोस्टिंग से भी दूर नहीं हुए, शाम के वही गवर्नर थे, लेकिन अली रदियल्लाहु अन्हु का कहना था कि आप अपने पोस्टिंग से बाहर आ जाइए, अपना रुतबा छोड़ दीजिए और मेरे हक़ में आप बयात कर लीजिए, उसके बाद मैं इन लोगों से बदला लूँगा। इस इख्तिलाफ़ का नतीजा एक बहुत बड़े
फितने के तौर पर रोनुमा हुआ, एक बड़ी तारीख है, वहाँ पर हमें अभी जाना नहीं है, लेकिन कहना यह है कि उस ज़माने में भी मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु शाम के गवर्नर ही थे और कूफा और उसके आसपास के इलाके और दीगर इस्लामी ममालिक के अली रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफा थे, लेकिन शाम में गोया मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की हुकूमत चल रही थी। यही फितना, यही इख्तलाफ़ अली रज़ियल्लाहु अन्हु के आखिरी ज़माने तक बाकी रहा, यहाँ तक के अली रज़ियल्लाहु अन्हु को भी वही फितना परवर लोगों ने, खवारिज ने कत्ल कर दिया। अली रज़ियल्लाहु अन्हु के कत्ल हो जाने के बाद, शहादत के बाद, हसन रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफे के तौर पर नामजद हुए। ज़्यादा से ज़्यादा 6 महीने वो खिलाफत पर रहे। उसके बाद हसन रज़ियल्लाहु अन्हु ने क्या किया, मुसलमानों के इत्तफाक के लिए, मुसलमानों के दरमियान इत्तफाक पैदा हो जाए, क्योंकि एक लंबे अरसे से एक ग्रुप गोया अली रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ है और एक ग्रुप शाम के इलाके में वो मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के पीछे है। इन तमाम मुसलमानों के दरमियान से इस इख्तलाफ को ख़त्म करना चाहिए, मुसलमानों के दरमियान उल्फत व मोहब्बत और इत्तफाक का माहौल पैदा करना चाहिए। इस अजीम मकसद के साथ हसन रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूरी जिम्मेदारी मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथों सौंप दी और कहा कि कुल इस्लामी ममालिक के लिए आप ही खलीफे के तौर पर आ जाएं। तो इसी साल गोया तमाम मुसलमान एक हाकिम के नीचे, एक खलीफे के नीचे जमा हुए, इसीलिए उस साल को आमुल जमाआ कहा गया। आमुल जमाआ यानी वो साल जहां मुसलमान एक खलीफे के नीचे जमा हुए एक लंबे अरसे इख्तिलाफ के बाद। तो इससे पता चला कि हसन रज़ियल्लाहु अन्हु ने गोया के मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु को इस काबिल समझा, इस लायक समझा कि वो पूरी इस्लामी हुकूमत के लिए बतौर खलीफा रह सकते हैं, उनके अंदर वो काबिलियत है। इसीलिए तो हसन रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूरी जिम्मेदारी मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथों सौंपी। तो इस तरह तमाम इस्लामी ममालिक के लिए मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु बतौर खलीफा, बतौर हाकिम या बतौर बादशाह मुकर्रर हुए। उस वक्त तमाम लोगों ने मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथों बैत की, जो भी सहाबा इकराम उस ज़माने में ज़िंदा थे तमाम सहाबा इकराम ने बैत की, जिनमें से अहम नाम ये हैं, साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु, उसामा बिन जैद रज़ियल्लाहु अन्हु, जाबिर बिन अब्दुल्ला, इब्न उमर, इब्न अब्बास, जैद बिन साबित, अबू सईद अल-खुदरी, अनस बिन मालिक जैसे मशहूर सहाबा इकराम और दीगर तमाम सहाबा इकराम, तमाम सहाबा इकराम ने मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के हक़ में बैत की। तो इस तरह हसन रज़ियल्लाहु अन्हु ने जैसे ही ज़िम्मेदारी सौंपी, वहाँ से पूरी इस्लामी हुकूमत के लिए मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु बतौर खलीफा नामज़द हुए। उसके बाद से गोया बनू उमैया की खिलाफत शुरू होती है। ये बनू उमैया के ख़ानदान में से है मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु, जैसे कि शुरुआत में हमने कहा मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के वालिद का नाम अबू सुफियान, उनके वालिद का नाम हर्ब, उनके वालिद का नाम उमैया, तो उन्हीं के ख़ानदान को बनू उमैया कहा जाता है। तो मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत से बनू उमैया की हुकूमत की शुरुआत होती है। तकरीबन मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने 20 साल हुकूमत की, तकरीबन 20 साल। ये अरसा बिल्कुल पुरसकून पुरअमन ज़माना था, कोई फितना नहीं मुसलमानों के दरमियान, कोई इख्तिलाफ़ नहीं, कोई मुसलमान के दरमियान कोई झगड़ा नहीं। हाँ, दुश्मनान इस्लाम से भिड़ना, जिहाद करना, ये सिलसिला बराबर जारी रहा। मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने ही में हिंदुस्तान के कई इलाक़े में इस्लाम आया, लाहौर के इलाक़े में इस्लाम आया और इसी तरह सिंध के इलाक़े में और इसी तरह साउथ अफ्रीका के इलाके तक इस्लाम पहुंचा और इसी तरह बहुत सारे ममालिक की तरफ मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने फौजकशी की और इस्लाम की दावत को फैलाया। तो 20 साल तकरीबन मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुकूमत की। इसी हुकूमत को अल्लाह के रसूल ने क्या कहा था, बादशाहत और अल्लाह की रहमत। बाज़ लोग हैं जो मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की हुकूमत को काट खाने वाली हुकूमत साबित करने की एड़ी चोटी का जोर लगाते हैं।
अगर हसन रदियल्लाहु अन्हु के बाद वाली तमाम हुकूमतें काट खाने वाली हुकूमतें हैं उनके बखौल, तो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की हुकूमत भी इसी दौरान आती है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस लफ्ज़ का ये मतलब नहीं कि उसके बाद जितने भी लोग आएंगे तमाम बादशाह गलती पर रहेंगे, जालिम होंगे, जाबिर होंगे, ऐसी बात नहीं। क्योंकि दरमियान में, उन बादशाहों के दरमियान ही उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की हुकूमत आई, और उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ एक अच्छे आदिल इमाम थे, खलीफा थे, इस बात पर उम्मत का इत्तफाक है, किसी का इख्तिलाफ नहीं। तो पता चला कि उस लफ्ज़ की बुनियाद पर सहाबी रसूल मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की हुकूमत को गलत हुकूमत साबित करना ये जाहिलाना रवैया है, ये जाहिलाना हरकत है। तो बिल आखिर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से सहाबा इकराम या सलफ सालिहीन का क्या मौकिफ था, मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से उन्होंने क्या अख़वाल बयान किए, उसकी चंद झलकियाँ हम देखते हैं ताकि हम सहाबी रसूल मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के हक़ में सही मौकिफ, सही स्टैंड अपना सकें। जैसे कि सबसे पहले इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से किसी ने पूछा कि अमीरुल मोमिनीन यानी मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के खिलाफत के दौर में गोया किसी ने इब्न अब्बास से सवाल किया था, इसीलिए अमीरुल मोमिनीन का लखब वो इस्तेमाल कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अमीरुल मोमिनीन मुआविया एक रकात वितर की नमाज़ पढ़ते हैं। क्या इस तरह कोई पढ़ सकता है एक रकात? क्योंकि बहुत सारे लोग समझते हैं कि कम से कम तीन रकात वितर पढ़ना चाहिए, एक रकात वितर जायज़ नहीं। तो किसी ने यह इश्काल पूछा, सवाल पूछा, तो इब्न अब्बास ने जवाब दिया इन्नहु फ़कीहुन, मुआविया एक फ़कीह हैं, उनको इस्लाम के अहकाम व मसाइल अच्छी तरह से मालूम है, तो एक रकात वितर पढ़ना भी जायज़ है। सिर्फ ये नहीं कहा कि जायज़ है, सवाल का जवाब नहीं दिया, बल्कि कहा कि मुआविया फ़कीह हैं, अगर वो एक रकात पढ़ते हैं तो ज़रूर उनके पास दलील होगी, ये भी दुरुस्त है। और उसके बाद इब्न अब्बास ने ये भी कहा एक और रिवायत में, मा रअयतु रजुलन काना अखलक लिल मुल्क मिन मुआविया, मैंने मुआविया से बढ़कर हुकूमत के लिए एक मुनासिब हुक्मरान किसी और को नहीं देखा। हुकूमत के लिए, हुकूमत चलाने के लिए सबसे ज़्यादा मुनासिब शख्स थे मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु, ये सहाबी रसूल इब्न अब्बास की गवाही है। किसी बंदे ने इब्नुल मुबारक से, अब्दुल्ला बिन मुबारक जो कि मशहूर आलिम दीन हैं, फ़कीह हैं, मुहद्दिस हैं, उनसे सवाल पूछा आया मुआविया अफजल हैं या उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ अफजल हैं। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जिनके चर्चे थे अदल व इंसाफ में, और पूरी उम्मत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की इज़्ज़त व तकरीम करती है, तो उस बंदे को ये इश्तबा हो चुका था कि उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ज़्यादा अफजल हैं या मुआविया। तो जैसे ये सवाल किया, अब्दुल्ला बिन मुबारक रहिमहुल्ला ने गुस्से के साथ ये जवाब दिया, तुम क्या बात कर रहे हो, मुआविया अफजल हैं या उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ अफजल हैं, कैसा सवाल तुम कर रहे हो? मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर जंग लड़ी है, जैसे कि मिसाल के तौर पर हमने कहा हुनैन की जंग, दौरान जंग मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के घोड़े की नाक में जो धूल दाखिल हुआ, वो धूल भी, वो गर्द गुबार भी उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ से हज़ार दर्जे बेहतर है। गुस्से में मुबालगे के तौर पर कहा, हालांकि हकीकत ऐसी बात नहीं, बल्कि वो ये कहना चाहते हैं कि मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु बिला शक बिला रैब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ से कई दर्जा बुलंद हैं, अफजल हैं। फिर उसके बाद उन्होंने पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई, अल्लाह के रसूल ने समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहा, और पीछे खड़े होकर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु को रब्बना वलकल हम्द कहने का मौका अल्लाह ने नसीब किया, और तुम क्या बात कर रहे हो? उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जो कि सहाबी नहीं ताबी हैं, अल्लाह के रसूल के पीछे खड़े होकर ना नमाज पढ़ने का मौका मिला उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को, ना जंग में शरीक होने का मौका मिला, लेकिन तुम ताबिई को ले जाकर सहाबी के साथ कंपेयर कर रहे हो, मुआज़ना कर रहे हो। तो ये फिक्र देनी चाहिए उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने कि किसी सहाबी को गैर सहाबी के साथ कंपेयर मत करो, सहाबी का दर्जा बिला शक बग़ैर किसी शक के अल्लाह के नज़दीक ज़रूर सबसे ज़्यादा बुलंद दर्जा है। तो ये फिक्र, ये मनहज अब्दुल्ला बिन मुबारक ने उस शख्स को देने की कोशिश की। और इसी तरह अमश रहिमहुल्ला के सामने उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के अदल व इंसाफ के ताल्लुक से
लोगों ने तारीफी कलिमात बयान किए, कहा कि उमर बिन अब्दुल अजीज बहुत बड़े मुनसिफ थे, बहुत बड़े अदल पसंद इंसान थे, बहुत बड़े अदल पसंद खलीफा थे, इमाम थे। जैसी बातचीत हुई तो उन्होंने उन लोगों से देखकर कहा, आमश रहिमहुल्लाह ने, फकैफ लौ अदरकत मुआविया, तुम उमर बिन अब्दुल अजीज के चर्चों का तस्किरा कर रहे हो, क्या होता अगर तुम मुआविया को देख लेते, मुआविया के जमाने को देख लेते। लोगों ने पूछा, या अबा मुहम्मद, यानी फी हिल्मी ही, यानी मुआविया की बुर्दुबारी के ताल्लुक से आप बात कर रहे हो? कहा कि नहीं, ला वल्लाही, अल्लाह की कसम नहीं। तो लोगों ने पूछा, बल फी अदली ही, मुआविया के अदल व इंसाफ के ताल्लुक से आप कह रहे हो? तो आमश ने कहा, हाँ, मुआविया के अदल व इंसाफ को तुम देख लेते तो तुम इससे भी ज्यादा गोया ताज्जुब करते। इसीलिए बाद सलफ ने कहा, मुआविया रजी अल्लाह उनकी हुकूमत को कोई डायरेक्टली देख ले, मुशाहदा कर ले, तो वो ये कह बैठेगा कि यही महदी अलैहिस्सलाम है। उतने इंसाफ पसंद थे मुआविया रजी अल्लाह अन। इस तरह और भी ज़्यादा अखवाल हैं, हमें चाहिए कि हम सहाबा इकराम की उसी तरह इज़्ज़त व तअज़ीम करें जिस तरह अल्लाह और उसके रसूल ने सहाबा इकराम के दर्जे को बुलंद किया। सहाबा इकराम के ताल्लुक से लान तान करना, गलत अल्फाज इस्तेमाल करना, या सहाबा इकराम को फासिख कहना, बिदअती कहना, या नऊज़ु बिल्लाह मुनाफिक कहना, काफिर कहना, ये उस ज़माने से लेकर इस ज़माने तक बिदअतियों का रवैया रहा है, गुमराह फ़िरक़ों का रवैया रहा है, खवारिज का, राफिज़ा का, मुअतज़िला का तरीक़ा रहा है। तो हमें चाहिए कि बिदअतियों के तरीक़े से दूर रहते हुए जैसे सहाबा इकराम और दीगर अइम्मा इकराम, अहलु सुन्ना वल जमा के दीगर अइम्मा इकराम सहाबा की इज़्ज़त व तअज़ीम करने को अपना मनहज मानते थे, उसी मनहज पर हम कायम रहेंगे। अगर मुआविया रदी अल्लाहु अन्हु जिस तरह ये लोग कहते हैं मुनाफिक, नऊज़ु बिल्लाह फासिख, इस किस्म के इंसान अगर होते तो ना अल्लाह के रसूल उन पर भरोसा करते और वही लिखने की जिम्मेदारी देते, और ना ही अबू बकर, उमर, उस्मान जैसे सहाबा इकराम उन पर भरोसा करते और उनको शाम का जिम्मेदार बनाते, गवर्नर बनाते, और ना ही जिन सहाबा इकराम के नाम का हमने तस्किरा किया उन सहाबा इकराम ने मुआविया के हाथ में बैत की होती, और ना ही हसन रदी अल्लाह ने उनके हाथ में अपनी खिलाफत सौंपी होती। वो वाकई एक भरोसामंद इंसान थे, जलील कद्र सहाबी थे, इसीलिए तमाम लोगों ने उन पर भरोसा किया और बड़ी बड़ी जिम्मेदारियाँ उनके हाथों सौंपी। तो हमें चाहिए कि हम इन नेकोकार लोगों के रास्ते पर हम चलते हुए मुआविया रदी अल्लाह की इज्जत करें, तावीम करें, उनके हक़ में गलत अल्फाज बयान करने और तोहमत बांधने से हम परहेज़ करें, और जो भी लोग ऐसी हरकतें करते हैं उनको गुमराह लोगों के तौर पर हम देखें और उनके बातों से हम दूर रहें। उनका उनकी वीडियोज़ देखना, उनकी बातें सुनना, इन तमाम चीज़ों से हम दूर रहें अपने ईमान की हिफाजत करने के लिए। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को इस बात की तौफीक अता फरमाए, सहाबा इकराम की इज़्ज़त और तकरीम करते हुए अच्छे कामों में, अच्छी चीज़ों में सहाबा इकराम की पैरवी करने की, उनके रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।